चाय मसाले वाली। कौन सी चाय है? मसाला वाली, मसाला वाली। क्या भगाती है? सर्दी खांसी भगाती है। इलायची, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, सौंफ सभी को अच्छा बारीक पीस लेंगे हम। आप सभी को जोहार साथियों। दोस्तों, चाय का मसाला तैयार हो चुका है और चाय में 4 लोगों के लिए हमें आधी चम्मच डालना है और चाय में दूध भी डाल सकते हो। हमारे पास दूध नहीं था इसलिए हमने काली चाय बनाई। छोड़ दे, खाली कर। तो दोस्तों, हमने चाय में मसाला डाल दिया है। ज़्यादा मसाला नहीं डाले, केवल आधी चम्मच ही करें 4 लोगों के लिए। और दोस्तों, आप भी यह करके देखिए। चाय में दूध भी डाल सकते हो, गुड़ भी डाल सकते हो और शक्कर की भी चाय बना सकते हो। यह एक घरेलू उपाय है जो हमने आपको बताया है। सर्दी जुकाम में यह पीना चाहिए। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर करें। कौन सी चाय है? मसाला वाली, मसाला वाली। क्या भगाती है? सर्दी खांसी भगाती है।